हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते। आज मैं फिर से आपको एक इतना अच्छी एक थेरेपी बताऊंगी जिससे आपको पता चलेगा कि आप अपने बच्चों का ब्रेन कैसे डेवलप कर सकते हैं। और अगर आपके बेबी बहुत छोटे हैं, जैसे लाइक न्यू बॉर्न बेबी, और अगर आप तभी से शुरू करते हैं तो इट इज़ वेरी वेरी यूजफुल फॉर यू टू डेवलप द ब्रेन। व्हाट इज द थेरेपी? फर्स्ट ऑफ ऑल, कोकोनट ऑयल, खोपरे का तेल हम लेंगे ये थेरेपी करने के लिए। थेरेपी क्या है वो मैं आपको अभी बताती हूँ। आपका बेबी छोटा अगर है, 3 मंथ, 6 मंथ, 1 ईयर, 2 ईयर, माई बेबी इज 5 years old. I am just using coconut oil. There is nothing to do. First of all, you tap the oil on the head, top of the head. यहाँ पे आपको 5 minutes मसाज करनी है, 5 minutes, जब तक आपके हाथ को गर्माहट ना आए। मसाज करते रहिए धीरे धीरे, स्लोली, एंड ऐसा ना हो कि आपका बेबी हार्म हो। बहुत प्यार से कीजिए। अराउंड 5 minutes आप कीजिए इसको। इससे आपके बेबी के जब सर में गर्माहट आएगी। दिस इज वेरी इंटरेस्टिंग एक्चुअली, एंड मदर शुड डू एज यूजुअल, यू नो। I am preferring mother should do, right? Other people should do, dadi ma also the great thing, but the bai and all I am not preferring. बिना हाथ हटाए continuously 5 minutes every day, 5 minutes you should rub the head with the help of coconut oil. 5 minutes. After that the second step is, see, this is a therapy for developing the brain and will help to get quality of brain even. See, some people are having developed brain but they are using their brain in a wrong ways. You know, positivity is very important. To think correct, bolte na, correct and wrong and correct. We should recognize the correct things and we should follow that, which is important, right? So, okay, good. 5 minutes you done, then afterward ये फिंगर में आप लेंगे ऑयल, कोकोनट ऑयल, और ये जो ईयर है, ईयर को ऊपर से टॉप टू बॉटम में यहाँ पे जो नस है, कहते हैं ये जो नस है ना, ये आपके ब्रेन से जुड़ी हुई होती है। और बच्चों की नस यू नो काफ़ी नाजुक होती है। आप तब से करोगे तो काफ़ी एक्टिविटी होगी बच्चों की, और आप काफ़ी जल्दी उनका ये करोगे, देखोगे डेवलपमेंट। बहुत होशियार बच्चे बन जाएंगे आपके। आप बिलीव नहीं करोगे, कोई चीज़ भी आपको लगता है कि आपका बच्चा बहुत सुस्त है, डफर है ना, या तो कुछ पढ़ाई नहीं कर रहा एंड वेस्टिंग हिज टाइम, है ना, डूइंग नॉटी थिंग्स, तो उसके लिए बहुत अच्छी थेरेपी है। यहाँ से टॉप से आपको ये जो नस को पकड़ के यहाँ से नीचे तक अराउंड 20 टाइम्स करना है आपको, एक ईयर को। 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Okay, same way you should do in the another year also. Same way, in the same way, same direction. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. What you will do, take both hand with the help of your coconut oil. दोनों हाथ को आप अच्छे से उसको ये करके, दोनों को टाइम पे करना, फिर 10 टाइम्स। 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. एंड देन ये थेरेपी अगर आप एवरीडे करते हैं, अराउंड
यू नो 5 मिनट्स का थेरेपी है एक्चुअली. अगर देखिए बिलीफ इज द डिफरेंट मैटर, एटलीस्ट हर चीज़ कनेक्टेड एटलीस्ट ये तो आप मानते हैं. एंड आप ये करोगे तो इससे लॉस तो कुछ भी नहीं है ना. देयर इज नो लॉस. सो ट्राई इट. ऑल द बेस्ट. या आई हैव अ पर्सनल एक्सपीरियंस दैट डेवलपमेंट ऑफ बेबीज ब्रेन इज़ वेरी इंपॉर्टेंट. सो मुझे अच्छा लगा, मैंने किया. मैंने चाहा कि हर मॉम्स को सजेस्ट करूँ. सो दिस इज़ माई सजेशन टू डू. ऑल द बेस्ट. Follow my channel and subscribe my channel, like my channel and share my channel. Thank you so much. Have a nice day. Bye bye.